सुलेमान का सर्वश्रेष्ट गीत अध्याय एक सुलेमान का गीतों का गीत मिलन की अभिलाशा वधू ओ, वो अपने मुख के चुम्बनों से मेरा चुम्बन करे क्योंकि तुम्हारा प्यार अंगूरी से भी अधिकाल लहादक है तुम्हारे इत्रों की महक सुखद है तुम्हारा नाम फैलने वाली सुगंध के सद्रिश है इसलिए कुमारियां तुमसे प्रेम करती है मुझे अपने साथ ले चलो हम भाग जाएं राजा मुझे अपने कक्ष में ले जाओ हम तुम्हे आनंद और उल्लास मनाए हम अंगूरी से भी अधिकाल लहादक तुम्हारे प्रेम की प्रशंसा करें वे ठीक ही तुमसे प्रेम करती है ये रुसालेम की पुत्रियों मैं कैदार के तंबूओं की तरह सल्मा के तंबूओं के अंतरपटों की तरह साउली हूँ तब भी सलोनी हूँ मुझे तुच्छ मत समझो क्योंकि मैं साउली हूँ सूर्य ने मेरा रंग साउला दिया है मेरे सहोदर भाई मुझसे अप्रसन्न थे उन्होंने मुझसे दाकबारियों की रखवाली कराई इस तरह मैंने अपनी ही दाकबारी की उपेक्षा कर दी है मेरे प्राण प्री मुझे बतलाओ कि तुम अपने रेवड कहां चराऊगे और अपनी भेडों को दो पहर में कहां विश्राम कराऊगे जिससे तुम्हारे मित्रों के रेवडों के पास मुझे आवारा औरत की तरह मारी मारी न भेरना पड़े गडेरिये सुन्दरी शिरोमणी यदि तुम नहीं जानती तो भेडों के पदचिन्हों के पीछे चलो और गडेरियों के तंबूओं के पास अपनी बक्रियां चराऊ वर मेरी प्रेयसी मैं तुम्हारी उपमा फिराउन के रत की घोडी से देता हूँ तुम्हारे कपोल कर्ण फूलों से सुशोभित हैं तुम्हारी ग्रीवा मालाओं से हम तुम्हारे लिए सोने की बालियां और चांदी के आभूशन बनवाएंगे वधू जब राजा भोजन कर रहा है तो मेरा इत्र अपनी सुगंद बिखेरता है मेरा प्रेतम मेरे उरोजों के बीच गंध रसकी थैली की तरह विश्राम करता है मेरा प्रेतम एन गेदी की दाखबारी के महंदी फूलों के गुच्चे जैसा है वर कितनी सुंदर हो तुम मेरी प्रेतमे कितनी सुंदर तुम्हारी आँखें कपोतियों जैसी है वधू कितने सुंदर हो तुम मेरे प्रेतम कितने मनमोहक हमारी शैया हरी घास इस्थली है हमारे घर की धरने देवदार और हमारी बल्लियां सनुवर है हमारी तुम मेरे लाट혹